वालेकुम कई दिनों की बात है कहीं बैठे हुए थे कुछ दर्दमंद भी करीबी बैठे थे बात होने लगी कि के, के जहीर ये क्या काम तूने तो शुरू किया है यार कौन सा काम भाई ये यार ये जो दर्श लोड करता है और ये सुनाता है हर रोज़ ये कौन सी ऐसी बातें हैं जो नई बात कर रहा है किसे नहीं मालूम इन बातों का ना वहाँ लोग मजाक मज़ाक उड़ाते होंगे इस बातों का ना कि आप क्या ऐसे दर्स आपने शुरू किए हैं कि हमें नहीं मालूम और जहीर भाई ये बातें अब हमें बता रहे हैं यार कोई नहीं सुनता उधर ना सबको मालूम है हर कोई अपने हिसाब से लगा हुआ है ना खो तो म खा क्यों अपने दिमाग की धज्जी की हुई है तूने ना जब ये मैं बात सुन रहा था तो तकरीबन तीन साढ़े तीन हज़ार साल पहले का एक किस्सा क़ुरान ने इसी तरह नोट इसी तरह हमें बताया जिस तरह उस मेरे अज़ीज़ मेरे दोस्त मेरे मुखलिस ने मुझसे ये बात की उसके बात करने में भी आ, क्या कहना चाहिए उसके दिल का ख़लूस था वो देख कर आया है पाकिस्तान में लाजमी है लोगों के मुंह से ये बात सुनी भी होगी उसने जब भी हमारे सामने ज़िक्र आया मुझे क़ुरान का वो किस्सा याद आ गया ऐसा ही माहौल था समंदर के किनारे एक बस्ती थी और लोग एहे इलाही का मज़ाक उड़ाते थे उस वक़्त भी कुछ लोग थे जो उन लोगों को वही बात बता रहे थे जो उस पैगाम उस ज़माने में उस वक्त का नबी असलाम लेकर आए थे लोगों को यही कह रहे थे अल्लाह से डरो अल्लाह के अहकाम की नाफरमानी मत करो और उन्हीं लोगों को उन्हीं लोगों में से मौजूद कुछ लोगों ने कहा कि भाई क्या बातें कर रहे हो क्यों अपना वक्त जाया कर रहे हो देख नहीं रहे हो अल्लाह ने इनके लिए क्या सोच लिया होगा इनकी अहकाम की खिलाफ वर्जी पर क्या मिलेगा तुम्हें इन बातों से उन लोगों ने एक जवाब दिया था कालू माज़रत रब उन्होंने जवाब दिया हमें मालूम है तुम क्या कह रहे हो मगर हम ये जो बात कर रहे हैं हम ये जो लोगों को कह रहे हैं कि हम है खुदा पर चलो उसके ख़िलाफ़ वर्जी मत करो इसलिए कर कर रहे हैं कि कल आने वाले दिन में जब अपने खुदा के सामने खड़े होंगे तो अपनी तरफ़ से ये माजरत कर देंगे कि मेरे रब मुझे जो मालूम था मैंने उन लोगों तक पहुंचा दिया आज भी यही बात है भाई मुझे भी मालूम है कि हर किसी को मालूम है दीन क्या है उनका अल्लाह उनसे क्या मुतालबा करता है सच क्या है झूठ क्या है फरेब क्या है दगा क्या है नमाज क्या है रोज़ा क्या है भलाई क्या है सच्चाई क्या है कोई इंसान ऐसा नहीं है जिसे ये ना मालूम हो फिर मेरे बोलने का फायदा क्या है मेरे बोलने का फायदा यही है कि मेरा रब मुझसे पूछेगा ज़रूर कि तुझे जो मालूम था वो तूने दूसरे लोगों तक पहुंचाया कि नहीं पहुंचाया था उस दिन उस ग्रोह की तरह जिन्होंने कहा था कालू माज माज रतन एला रब उस दिन हम अपने रब के सामने कोई माजरत पेश कर सकेंगे और शायद कि ये लोग हमारे कहने से सीधे रास्ते की तरफ़ आ जाए ये भाई मुझ जैसा आजिज़ कम विलम क्या लोगों को दावत देगा क्या लोगों को डराएगा ये काम तो बहुत बड़ा काम है इसके लिए तो जमातें चाहिए न कारखाने में तूती की आवाज़ भी कोई आवाज़ होगी मेरी आवाज़ क्या होगी मगर दिल को ढारस बनती है जब अल्लाह का ये पैगाम क़ुरान में उसने अपने रसूल को दिया कि मेरे हबीबलाम फ़ाइन नमा कल बलाग व हिसाब है मेरे महबूब बलाग तबलीग़ आपका काम है जो मैंने कहा है ये लोगों तक पहुंचा दो फ़ाइन नमा कल बलाग व हिसाब मेरे महबूब हिसाब लेना तो मेरा काम है बेशक ये सुन्नत का अमल है हमारी ज़िम्मेदारी है मेरी भी ज़िम्मेदारी है जो मैं आप लोगों तक पहुंचा रहा हूं। और अल्लाह ने कहा है कि हिसाब लेना तो उस अजीम जात का ही काम है जिसने सब कुछ हमें छुपाया नहीं हमारे सामने रोशन कर दिया अब मेरी और आपकी भलाई इसी में है कि उस पर चलकर हम कामयाब होते हैं या उसे इग्नोर कर, कर दरगुजर करके खुदा ना करे खसारे खसारे में पढ़ने वाले ना बन जाएं ये दो ही रास्ते हैं मेरे रब से दुआ है कि मैं जो कुछ कहता हूँ मुझे मेरे अहल ख़ानदान को सबसे पहले इस पर अमल करने की अता फरमाए और फिर जो कुछ मैं कह रहा हूँ वो तो दूसरों तक जहाँ तक पहुँच रहा है शायद के तेरे दिल में उतर जाए मेरी बात इकबाल ने इसे दूसरे अंदाज में यूं ही कहा था कि मैं जो कुछ कह रहा हूं, जो सोए पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे सोए हुए पड़े हैं शायद उन्हें जगा दे ममा अलै नई व आईकुम व बरकात।